हेलो दोस्तों आज हम लोग एक स्प्लिट एसी चेक करने आए थे लोयड का। यहाँ पे देख सकते हो कस्टमर का कहना है यहाँ पे कूलिंग का प्रॉब्लम है, बट इसमें ऐसा कुछ था नहीं। कूलिंग का प्रॉब्लम सिर्फ सर्विस का प्रॉब्लम था। यहाँ पे जेट सर्विस का प्रॉब्लम था। एक्चुअली क्या कस्टमर बोल रहा था कि कूलिंग नहीं होता है, तो हमने यहाँ पे सेंसर लगाया। यहाँ पे देख सकते हो जो टेम्परेचर है 8 से 11 तक टेम्परेचर होना चाहिए, ग्रिल टेम्परेचर। यहाँ पे देख सकते हो जो ग्रिल टेम्परेचर हमने कस्टमर को लगाया, यहाँ पे दिखाया सर देखो आपका एसी का कूलिंग प्रॉपर है। जो ग्रिल टेम्परेचर है 8 से 11 तक रहता है बीच में। यहाँ पे देख सकते हो 9 टेम्परेचर बता रहा है। हमने एसी को 17 पे रखा टेम्परेचर। यहाँ पे देख सकते हो जो 17 पे रखा हुआ है, और जो उसका ग्रिल टेम्परेचर है वो 8 से 9 तक रहता है। यहाँ पे देख सकते हो, सॉरी 8 से 11 तक रहता है। अभी 9 टेम्परेचर बता रहे हैं। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू सो मच।